एक तोता ट्रेन के पटरी पर आम का पेड़ लगाता है। उसमें पानी डालता है। पेड़ धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और उसमें बहुत सारे आम आ जाते हैं। फिर वही पेड़ पर वो अपना घोंसला बनाती है और वो कुछ दिनों में अंडा देती है। फिर धीरे धीरे अंडे से बच्चे निकल आते हैं। तभी उस रास्ते से ट्रेन आने लगती है और ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है, जिससे पेड़ पूरा तहस नहस हो जाता है, जिससे उसके बच्चे मर जाते हैं और तोता रोने लगता है। पर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।